अगर एक्शन मूवीज़ में साउंड इफ़ेक्ट्स ना हो तो फिर उस मूवी को देखकर आपको केवल नींद ही आने वाली है और आपको कुछ भी मज़ा नहीं आएगा। पर क्या आप लोग जानते हैं एक्शन मूवीज़ के अंदर मूवी मेकर साउंड इफ़ेक्ट्स कैसे डालते हैं, वो साउंड इफ़ेक्ट्स कैसे क्रिएट किए जाते हैं? तो जी हाँ दोस्तों, मैं आपको बताता हूँ। आपने मूवीज़ में कई बोन ब्रेकिंग के सीन्स देखे होंगे, पर क्या आप लोग जानते हैं आखिर वो बोन ब्रेकिंग की साउंड कैसे क्रिएट की जाती है? तो जी हाँ दोस्तों, मूवी मेकर्स बोन ब्रेकिंग साउंड्स को कुछ सब्जियों की मदद से क्रिएट करते हैं। और बहुत सारे सीन्स में आपने दो तलवारों को आपस में लड़ते हुए देखा होगा, तो वो तलवार वाली आवाज़ कहाँ से आती है? तो वो उन्हें भी कुछ इस तरीके से क्रिएट करते हैं।